यहाँ ये गरीब दुल्हा लव मैरिज करके दुल्हन को अपने गांव की पुरानी हवेली में लाकर बोलता है, ये हमारा घर है, आज से हम यही रहेंगे। तो दुल्हन बोलती है, ये तुम्हारी हवेली है। तभी गरीब दुल्हा बोलता है, ये हमारी बाइक है, ये हमारा ट्रैक्टर है और ये हमारा पुराना जनरेटर है। तुम जल्दी से तैयार हो जाओ, फिर हम बाइक लेकर ढाबे पर खाना खाने चलेंगे। ये सुनकर दुल्हन बोलती है, मैं यहाँ रहूंगी, इस हवेली में तुमने बोला था, तुम बहुत बड़े बिजनेसमैन हो, तुम्हारे पास गाड़ी बंगला सब कुछ है। फिर गरीब दुल्हा बोलता है, मेरा बहुत बड़ा लॉस हो गया, लेकिन मेरे पास ये बाइक है, इससे हम घूमने चलेंगे। उसके बाद दुल्हन बोलती है, मैं तुम्हारे साथ नहीं रह सकती, लेकिन तुम्हारे पास नाइट को तलाक के कागज आ जाएंगे। तभी ये एम्प्लॉय आकर बोलता है, ये हमारे कंपनी के मालिक हैं। फिर दुल्हा बोलता है, मैं तुम्हारा असली चेहरा देखने के लिए यहाँ लाया था। अब लास्ट में दुल्हन के साथ हवेली में जो करने वाला है, उससे पहले रुक जा बेटा, वीडियो को ऊपर मत कर। जो भी इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करेगा, उसका दुख और कष्ट दूर होगा। फिर दुल्हन को अरबों का बंगला दिखाता है तो दुल्हन को पछतावा होता है।